नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप सब। और आप सभी का स्वागत है इस नई वीडियो में। किसान भाइयों, अभी आप ये देखेंगे मिट्टी पलटी जा रही है खेत की। और स्वराज का 855 ट्रैक्टर है, 2 खुरपे जुड़े हुए इसके पीछे मिट्टी पलटने वाले। और अभी आप ये देखेंगे लगभग 1.5 फीट से भी के आसपास ये जा रहा है। देखो, पाँच 6 साल में एक बार मिट्टी ज़रूर पलटवानी चाहिए भाइयों। अभी आप ये देखेंगे इसमें गेहूं की बुआई हुई थी और अब इसमें गन्ने की बुआई की जाएगी, तो मिट्टी पलटी जा रही है उससे पहले। और इसमें मिट्टी पलटने के लिए काफ़ी हैवी ट्रैक्टर की ज़रूरत पड़ती है। तो आप ये देखेंगे 855 है स्वराज का, और अच्छा चल रहा है वैसे उसका। ये देखेंगे अभी आप, और बहुत अच्छी मिट्टी पलटी जा रही है। ये देखो भाइयों,